इस गेट पे डोर लॉक लगेगा हमारा, बड़े गेट में जो छोटा गेट है। लॉक की कटिंग, सिलेंडर कटिंग निशान लगा दिया है इस साइड से, और यहाँ पे हमारा लॉक आएगा, डोर लॉक। ये निशान कितना कम तो ठीक है। एक है पट्टी लगाने के ऊपर। बाहर नहीं आ रहा, बाहर में जाएगा, नीचे लग रही है ना, एक और लगा देना। पत्तियाँ तो बहुत है पत्तियाँ उनके पास। हैं? पत्तियाँ तो बहुत है, लगा देंगे दोनों की। अरे लोगों दुकान पर भी तो बहुत है सामान। हाँ, मतलब तो उसका नहीं होता ना, हमारे पास क्या है कितना है। बात तो हमारे उससे है तो उन्हें क्या लगाना है। फेस तो लिया नहीं लिया। फिर आपका तो पूरा फेस आया है। फिगर फेस के क्या करेंगे? कैसे पता चलेगा कि हमारे साथ कौन था भाई? अब की बात गेट अंदर हो गया ना ऊपर से। हैं? ऊपर से गेट अंदर हो गया। हाँ हाँ, वो तो हो गया ना। उसके बाद उसको भर लेंगे थोड़ा सा, पेपर में दिया बस। हाँ, कितना करा पता नहीं। मारो एक काम को मारो। मारो
कि लोग बंद करने से पहले ही बाहर ही चेक करें। सही है। पत्थर भी नहीं काटा। डोर लॉक लग गया है हमारा। हाँ तुम अपना करो, बाहर से फेसिंग ऐसी आ रही है इसकी, साइड की लैच है। वेल्डिंग वाला आ गया, वेल्डिंग का काम हो गया मेरा बस। पाइप ये डोर लॉक लग गया। फाइव कीज हैं इसमें डोर लॉक में।